दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा एसर का मिनी लैपटॉप हम कैसे ओपन कर सकते हैं, कैसे इसको खोल सकते हैं और इसके पार्ट हम चेंज कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम इसको उल्टा करेंगे और इसके ये बैटरी निकालेंगे। बैटरी निकालने के बाद इसके स्क्रू निकालेंगे पीछे से हम, जो कि मैंने पहले ही निकाल चुका हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे। स्क्रू निकालने के बाद हम इसका कीबोर्ड निकालेंगे साइड से। आप ऐसे ये कीबोर्ड निकाल सकते हैं अपना। अब यहाँ इसके ऊपर जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं उन सबको हम निकालेंगे बाहर। अब इसका बैक पैनल को ओपन करेंगे पीछे से। हार्ड डिस्क निकालेंगे। अब इसके बाद अगर हमें रैम चेंज करनी है तो रैम हम निकाल सकते हैं यहाँ से और दोबारा लगा सकते हैं जो रैम हमें चेंज करनी है। आगे से ये केबल निकालेंगे और फिर ऐसे यहाँ से ये ओपन करेंगे। ये जितनी केबल हमें दिखाई दे रही है इन सबको बाहर निकालेंगे। और एक ये हमारी डिस्प्ले केबल है। आप देख सकते हैं ये हमारा मदरबोर्ड बाहर आ गया है। ये हमारा वाईफाई है इसके अंदर एक। अगर इसको हमें रिप्लेस करना है तो ये रिप्लेस कर सकते हैं। और एक ये रैम लगी हुई है, रैम भी आप रिप्लेस कर सकते हैं। अगर आपके फ़ैन में कोई धूल मिट्टी जम गई है तो आप इसको भी ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आप स्क्रू देख सकते हैं। इनको निकालेंगे और फ़ैन बाहर आ जाएगा आपका। फिर इसको साफ़ करके अगेन आप लगा सकते हैं। अब हम देखते हैं इसको बंद कैसे करेंगे, इसको दोबारा से पैक कैसे करेंगे। दोबारा से लगाएंगे इसको उल्टा। आप यहाँ पर इनको ये सेट करेंगे पहले। इसके बाद स्क्रू लगाएंगे जो हमने निकाले थे। ये डिस्प्ले की केबल है, हमने वापस लगा दी है। और ये भी हमारी डिस्प्ले की केबल है।
इसके बाद हमें ऊपर का ये कवर लगाना है जिसके ऊपर हमारा कीबोर्ड लगता है। इस केबल को ठीक से बैठाएंगे, ये अभी सेट नहीं हुई है, इसको आप देख सकते हैं। ये हार्ड डिस्क वापस लगाएंगे। ये हमारा वायरलेस कार्ड है। दोबारा से बैक पैनल को हम लगाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पर स्क्रू लगाएंगे अपने। कीबोर्ड की केबल लगाएंगे। कीबोर्ड की केबल लगाने के बाद हमें अपना कीबोर्ड सेट करना है। इसके अंदर यहाँ से दबाएंगे ऊपर से आप, फिर ये बैक पैनल में आपको स्क्रू लगाने हैं अपने यहाँ पर। इसके बाद ये बैटरी लगानी है आपको। बैटरी लगाने के बाद आप देख सकते हैं हमारा मिनी लैपटॉप दोबारा से रेडी हो गया है और इसको हम यूज़ कर सकते हैं।